हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है रिवेटेड जॉइंट। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे डबल रिवेटेड लैप जॉइंट जो कि जिग जैग टाइप का होगा। ठीक है, तो आज का मेन टॉपिक है हमारा जिग जैग टाइप रिवेटेड जॉइंट। ठीक है, तो उसके लिए हमारे पास क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है कि ड्रॉ द सेक्शनल फ्रंट व्यू एंड टॉप व्यू ऑफ आर डबल रिवेटेड लैप जॉइंट जिग जैग टाइप। मतलब हमें डबल रिवेटेड लैप जॉइंट बनाना है जिग जैग टाइप का। ठीक है, व्हेन द थिकनेस ऑफ प्लेट इज 16 mm, 16 mm की हमें थिकनेस दी हुई है प्लेट की। ठीक है, कैलकुलेट द डाया ऑफ द रिवेट। पहले हमें कैलकुलेट क्या करना था, होता था लास्ट की वीडियो में थिकनेस, अब हमें डाया कैलकुलेट करना है। एंड ड्रॉ एटलीस्ट 2 or 3 रिवेट हेड्स इन ईच रो इन टॉप व्यू। ठीक है, तो इन द टॉप व्यू, तो टॉप व्यू में हमें 2 या 3 रिवेट दिखाने हैं। ठीक है, तो कैलकुलेशन कर लेते हैं हम। उसके लिए हमारे पास क्या गिवन है, हमारे पास गिवन है सबसे पहले थिकनेस गिवन है। तो थिकनेस हमारी 16 mm है। तो हम एम्पेरिकल इक्वेशन हमें पता है d इज इक्वल टू 6√t होता है। तो t की वैल्यू हमें 16 पता है, तो t की वैल्यू इसमें पुट की, तो इसका रूट हमने निकाला, तो रूट से इसका क्या हुआ 4 आया, तो 6 को इंटू किया तो 24 आ गया। तो हम और भी चीज़ें जानते हैं। मार्जिन क्या होता है हमारा 1.5D होता है, पिच क्या होता है 3D होता है। ठीक है, और बैक पिच क्या होता है 2D होता है इसमें जिग जैग टाइप में। ठीक है, और जो चेन टाइप होता था उसमें क्या होता था 2D + 6 होता था, है ना। लास्ट वीडियो में हमने ये पढ़ा था। चलिए ड्राइंग शुरू करते हैं। पहले हमें रिविट बनानी है, कोई स्ट्रेस है ड्राइंग और रिविट की। तो सबसे पहले हम एक्सिस खींच लेते हैं। ठीक है, एक्सिस हमने ड्रॉ कर लिया। इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारा बैक पिच कितना है हमारा 2D दिया हुआ है ये जिग जैग टाइप के लिए। तो हम एक और एक्सिस ड्रॉ करेंगे 2D में। डी हमारा कितना है, डी हमारा 24 आया। तो 2D कितना हो गया हमारा, 2D हमारा हो गया 48 mm। ठीक है, तो 40 mm हम मार्क करके हाँ एक एक्सिस ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे 2D यानी कि 48 mm का एक और एक्सिस ड्रॉ कर दिया। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद जितनी हमारी थिकनेस दी हुई है उसको 2 से मल्टीप्लाई करके हम उसको रिवेट की लेंथ को मेजर करेंगे। ठीक है, और यहाँ मार्क कर देंगे। तो थिकनेस हमारी कितनी दी हुई है, हमारी थिकनेस दी हुई है 16 mm की। ठीक है, तो 16 mm 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 32 आएगा। तो 32 लेंथ हम ले लेंगे रिवेट की। ठीक है, ड्राफ्टर को सेट किया और एक बार 0 पे मार्क लगाया हमने, और एक बार इसको 32 पे ले जाके मार्क किया। ठीक है, 32 पे मार्क कर लिया। अब ये जो मार्क है इसके पैरेलल ही हमने इस तरफ भी कर लिया, और ड्राफ्टर को ऊपर ले जाकर हमने इस तरफ भी कर लिया। ये हमारा हो गया अपने रिवेट की लेंथ हो गई हमारी जो मार्क कर ली हमने। अब जो हमने ये मार्क किया है लेंथ रिवेट की, यहाँ पे डाया ड्रॉ कर देते हैं रिवेट का। तो हमने कितना निकाला था डाया 24। तो 24 12 इधर कर देंगे, 12 इधर कर देंगे, हाफ हाफ, तो डाया ड्रॉ हो जाएगा इतनी लेंथ पर। ठीक है, तो मैं ड्रॉ कर दे रहा हूँ 24 हाफ हाफ करके। अब हमने इसे दोनों तरफ मार्क कर दिया। ठीक है, रिवेट का हमारा डाया हो गया। अब हम इसके ऊपर हेड ड्रॉ करेंगे। हेड ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें हेड की लेंथ ड्रॉ करेंगे। वो क्या होती है, उसके लिए क्या होता है 1.6D होता है। तो हमारा D कितना है 24। तो 24 को हमने जो हमारा D निकाला था हमने उसको उससे 1.6D से मल्टीप्लाई किया, तो 38 आ गया। मैंने अप्रोक्स में 38 ले रहा हूँ। ठीक है, और 38 की यहाँ पे लेंथ ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, अब हमने हेड की लेंथ ड्रॉ कर दिया। अब लेंथ जो हेड की हाइट है वो ड्रॉ करेंगे। वो कितनी होती है, वो होती है हमारी 0.7D होती है। ठीक है, तो D हमारा 24 है, तो उस पर करने के बाद हमारा कितना है 16.8। तो मैं इसे 17 ले लेता हूँ। ठीक है, और मार्क कर ले रहा हूँ। ये हमने रिवेट की हाइट भी मार्क कर लिया। अभी जो ये पॉइंट है हम इससे मिलाएंगे। ठीक है, इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको हम ज्योमेट्रिकली डिवाइड करेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, जो ये हमारी लाइन आई है इसकी हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस लेके कंपास को खोल के एक बार आर्क यहाँ पे मारेंगे, एक बार यहाँ मारेंगे इस पॉइंट से। फिर इस पॉइंट से एक बार आर्क हम इस तरफ मारेंगे, एक बार इस तरफ मारेंगे, और जो इस पॉइंट और इस पॉइंट से दोनों आर्क कट के आएगी आपस में, उसको हम मिला देंगे, एक लाइन खींच देंगे। ठीक है, जैसा लास्ट की वीडियोस में भी हमने किया है। आप
मेरी लास्ट वीडियो देख सकते हैं, हाउ टू ड्रॉ रिविट डिफरेंट टाइप ऑफ रिविट हेड्स। ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। जो हमने यहाँ पे आर्क ड्रॉ करी है, ये पॉइंट हमें मिला है, इस पॉइंट से होते हुए एक लाइन खींच देते हैं। ठीक है, हमने लाइन ड्रॉ कर दी। अब ये जहाँ पे इंटरसेक्ट किया है, ये हमें पॉइंट मिला। अब इस पॉइंट पे रखकर कंपास को आर्क खोलेंगे इस पॉइंट तक और इस पर एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, वो हमारे रिविट का हेड हो जाएगा। ये हमारा हेड ड्रॉ हो गया इतनी आर्क खोलकर। अब जितनी हमने ये आर्क खोली है, अब हमें कोई पॉइंट देखने की जरूरत नहीं है। इस पॉइंट पर हम पेंसिल रखकर और हाँ सभी पर हेड बना देंगे, सभी पर। ठीक है, और जो भी हमारे पार्ट बटे हों, नीचे भी हम ऐसे ही रिविट का हेड बना देंगे और यहाँ पर भी। ठीक है, क्योंकि हम एक बार कंस्ट्रक्शन दिखा देते हैं तो हमें जरूरी नहीं है कि हम सब पर दिखाते रहें, तो इससे हम टाइम भी मैनेज करना होता है हमें। जो हमारे हेड्स और बन गए हैं तो हमारी रिविट कंप्लीट हो गई। अब हम इस पे प्लेट्स लगाते हैं। तो हमारी रिविट की प्लेट की थिकनेस कितनी दी हुई थी, 16 mm। हमने इसका 16 का डबल ले लिया था तो हमारा 32 हो गया था। अब इसे हम हाफ कर देते हैं, हाफ मार्क कर लेते हैं। ठीक है, ड्राफ्टर को सेट किया और इसको हाफ हमने डिवाइड कर दिया। ठीक है, यहाँ पर इसको हल्का ये हमने डिवाइड कर दिया। अब इसके बाद क्या करना है, हमें अब इस सेंटर पॉइंट से 1.5D मार्क लेके उसको यहाँ मार्क करना है और इस वाले सेंटर से हमें इस तरफ मार्क करना है 1.5D। हमारा 1.5D कितना आया, डी हमारा कितना निकला था, हमारा डी निकला था 24। तो हमारा 1.5D आया 24 मल्टीप्लाई करने पर 36। ठीक है, तो हमारा 1.5D मार्जिन है, यहाँ से यहाँ तक ये मार्जिन कहलाता है। इसको M से शो करते हैं। चलिए मैं इसको मार्क कर देता हूँ। अब जो हमने ये मार्जिन्स को ड्रॉ किया, इस पर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे और इधर नीचे की तरफ कर देंगे। ठीक है, लाइट पेंसिल से। ठीक है, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। इसके बाद इस पर 10 डिग्री का एंगल बनाएंगे यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, प्रोटेक्टर की हेल्प लेके प्रोटेक्टर सेट किया हमने यहाँ पे और इसके बाद इसे हमने यहाँ मार्क किया और इस मार्क को हमने इस पॉइंट से हमने इसे मिला दिया हल्का सा। ठीक है, और जो हमें ये पॉइंट मिला है इसको इससे मिला देंगे। ठीक है, सेम ऊपर वाले में भी कर देंगे। ठीक है, हमने मार्क कर दिया, इसे मिला दिया। इस लाइन को हम डार्क कर देते हैं और इसे भी। ठीक है, इसे हमने मार्क कर दिया। ठीक है, और डार्क भी। इसके बाद प्लेट को हम एक्सपेंड करेंगे और इस पॉइंट को मिला देंगे और इधर इस पॉइंट को भी यहाँ से एक्सपेंड करेंगे और इसको एक्सपेंड करेंगे और ब्रेक करके दिखा देंगे, और सेम एज इस साइड भी। ठीक है, तो मैं दिखा देता हूँ। हमने इसे मार्क कर दिया। ठीक है, और ड्रॉ कर दिया हमने इसे। इसके बाद अब हमारा ये रिविट तैयार है। अब इसमें हैच करेंगे। ठीक है, लेकिन जिग जैग टाइप जो लैप जॉइंट होता है हमारा, ये सिंपल लैप जॉइंट से थोड़ा डिफरेंट होता है। इसमें क्या होगा, हमें अगर डबल रिविटेड है तो एक रिविट पर हम हैच करेंगे, दूसरी रिविट को हम ऐसे ही खाली छोड़ देंगे। उसको मैं आपको टॉप व्यू में बताऊंगा, उसका रीजन आपको पूरा का पूरा पता चल जाएगा। ठीक है, तो हम पहले हैच करते हैं इसको। चलिए हम इस रिविट पे हैच करेंगे, इसको ऐसे ही खाली छोड़ देंगे। ठीक है, तो उसके लिए हमें इस पर भी एक लाइन खींचनी होगी प्लेट की, जो कि इसमें डिफरेंस दिखाए। ठीक है, लाइन हमने ड्रॉ कर ली। अब हम इस पर 45 डिग्री का एंगल लेके इस पे हैच इस तरह से करेंगे और इस पे इस तरह से, ताकि दोनों डिफरेंस न जाए दोनों प्लेट्स में। ठीक है, तो मैं हैच कर देता हूँ डायरेक्ट, क्योंकि आप लास्ट वीडियोस देखकर समझ चुके होंगे हैचिंग कैसे करते हैं रिविट प्लेट्स पे डिफरेंस दिखाने के लिए। ठीक है, तो हमने इसको इस तरह से हैच कर दिया। अब इस वाली रिविट को हम इस रिविट प्लेट को हम इस तरह से हैच करेंगे। ठीक है, तो मैं हैच कर देता हूँ डायरेक्ट। तो हमने इस नीचे वाली प्लेट पे भी पूरा हैच कर दिया। अब देखेंगे मैंने एक रिविट पर हैच कर दिया है और दूसरी को ऐसे छोड़ दिया है। अब मैं इसका टॉप व्यू बनाऊंगा, तब आपको समझ में आएगा मैंने ऐसा क्यों किया। ठीक है, एंड तक वीडियो को देखना। अब मैं इसकी नेमिंग कर देता हूँ। ठीक है, डी की फॉर्म में। तो मैंने यहाँ पे इसकी डायमेंशनिंग कर दिया डी की फॉर्म में। ठीक है, तो अब इसका टॉप व्यू बनाते हैं। टॉप व्यू बनाने के लिए सबसे पहले हम ये दोनों एक्सिस लाइन नीचे ड्रॉ कर लेते हैं, प्लस प्रोजेक्शंस ले लेते हैं। ठीक है, जो जरूरी है। ये एक्सिस मैंने पूरी नीचे तक ड्रॉ कर ली। अब इसका प्रोजेक्शन लेंगे, इसका प्रोजेक्शन लेंगे, इसका ऐसे सबका ले लेंगे जो जो हमें जरूरी है। ठीक है, हल्की हल्की लाइट पेंसिल में ऐसे इस पॉइंट का ले लिया हमने।
ऐसे ही इस पॉइंट का हमने यहाँ नीचे तक ले लिया और साथ में इस पॉइंट का ले लिया हमने, ठीक है। ये हमने प्रोजेक्शंस ले लिए। इसके बाद हम यहाँ पे एक एक्स वाई एक्सिस लाइन खींचेंगे जो कि हमारा फर्स्ट एंगल शो करेगा, ठीक है, थोड़ा डार्क। इसके बाद अब हम यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करने के लिए एक एक्सिस लाइन ड्रॉ करेंगे सर्कल के लिए, यहाँ से यहाँ तक। और इस पॉइंट पर हमने ये पॉइंट्स ड्रॉ कर ली। अब ऐसे ही हम इसे नीचे ड्रॉ करेंगे। कितने डिस्टेंस पे, पिच कितनी थी हमारी, लैप जॉइंट जिगजैग टाइप में भी हमारी पिच जो होती है वो 3D होती है। तो डी हमारा कितना निकला था 24, तो 3D हमारा कितना आ गया, तो हमारा 3D कितना आया, 3D आया हमारा 72। अब हम इसके नीचे 72 मार्क करेंगे और यहाँ पर भी एक एक्सिस खींचेंगे, ठीक है। ड्राफ्टर को सेट किया और मार्क किया मैंने, ठीक है, और इसको ड्रॉ किया और यहाँ पर भी हमारा एक एक्सिस ड्रॉ हो गया ऐसा ही, ठीक है। अब हमारा क्या काम है, क्योंकि आप देखेंगे कि ये वाला जो हमारा रिविट है ये हमारा हैज्ड है, इसका मतलब कि ये हिडन है, ठीक है, ये हिडन है हमारा। तो ये वाला जो हमारा रिविट है इसका हेड हमें यहाँ ड्रॉ करना है और इसका बीच में, क्योंकि ये जिगजैग टाइप है तो जेड की फॉर्म में जिगजैग ऐसे ऐसे फिगर बनेंगे ना, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो हमें एक रिविट हमें बीच में बनेगा, तो वो कितना होता है मैं आपको बताता हूँ। तो जो हमारा बीच में बनेगा यहाँ पर वो होता है 0.5 पी। तो हमारा ये मान लो पी है, पी हमारा ये है यहाँ से लेके यहाँ तक का, यहाँ से यहाँ तक का, तो 0.5 पी मतलब पी का हाफ। पी हमारा कितना निकल के आया था, 3D था पिच, तो पिच 3D था तो 72 निकल के आया था। 72 का हाफ कितना हो गया हमारा 36, ठीक है। तो 36 नीचे तक ले लेते हैं हम। ड्राफ्टर को यहाँ पे 36 पे सेट किया और यहाँ मार्क किया और एक एक्सिस ड्रॉ कर दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है, ये ड्रॉ कर दिया। इसके बाद आप चाहे तो ये जो हमने एक्सिस बनाया इसे मिटा सकते हैं या ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो क्वेश्चन में हमारा गिवन है कि हमें कम से कम 2 या 3 रिविट दिखानी है एक उसमें, ठीक है, एक रो में। तो हम इसमें भी दो दूसरी रिविट बनाते हैं, वो भी क्या होगी 0.5 मतलब कि 36, ठीक है, मार्क कर लेते हैं। हमने इसे भी मार्क कर लिया, ठीक है। अब इस पर हम सर्कल्स बनाएंगे। तो हमारा सबसे पहले क्या दिखेगा, इसका हेड दिखेगा यहाँ पे और इसका हेड हमें यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो इसके हेड ड्रॉ कर लेंगे सबसे बड़े वाले, जो विजिबल होगा इसको डार्क लाइन से सर्कल बनाएंगे, ठीक है। जो ये प्रोजेक्शन लिया ये वाला और एक ये वाला, ठीक है, इस पर इनके बीच में हम सर्कल बना देते हैं, ठीक है। ये बड़ा वाला सर्कल हमारा बन गया। अब इसके बाद इसमें छोटा वाला सर्कल बनाएंगे। उससे पहले लेकिन हम यहाँ पे सर्कल बना लेते हैं और नीचे वाले में भी बड़े वाले पहले बना लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे सारे बड़े वाले सर्कल कंप्लीट हो गए। अब इसके अंदर हम ये छोटे वाले जो डाया है रिविट का उसका सर्कल बनाएंगे, लेकिन ये हिडन लाइन में, ठीक है। तो बना देते हैं जैसा लास्ट वीडियोस में बनाए हैं, डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक है। तो छोटे वाले सर्कल्स भी हमने ड्रॉ कर दिए। इसके बाद अगर हम इस पर सेक्शनिंग दिखाते हैं इस रिविट पर, तो हमें हमारा इतना प्लेट कट जाएगा, तो ये रिविट सिर्फ कटेगा तो हमारा जो सेक्शनिंग होगा ये हिडन होगा। तो इस पर इसके आगे हमारी प्लेट्स होगी तो हमारा यहाँ पे हैचिंग दिखेगा, ठीक है। तो और ये इसका हमारा अंदर का सर्कल डाया दिखेगा। तो हम इसे कट कर देते हैं। आगे से हमने इसे काट दिया है तो टॉप व्यू में ऐसा दिख रहा है, आधा कटा हुआ रिविट दिखेगा ये हमने इसको कट करके दिखा दिया। तो ये हमारा ये सेक्शन हो गया। यहाँ से सेक्शन करेंगे तो हमारा ये हाफ रिविट बच जाएगा। तो हाफ रिविट हमारा फ्रंट व्यू से हमें देखने पे ये कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो ये हमें दिखेगा लेकिन ये हिडन रहेगा। तो इसलिए हमने इस पे हैचिंग की है, इस पर नहीं किया है। क्लियर, आई थिंक आपका क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। तो थोड़ी डायमेंशनिंग दिखा दी है मैंने यहाँ पे और अब आगे बढ़ते हैं। जो हमने ये प्रोजेक्शन लिया है, अब ये लाइन हमें प्लेट हमें ऊपर से दिखेगी तो हम इसे डार्क लाइन से नीचे तक ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। इसे हमने नीचे तक ड्रॉ कर लिया। इसके बाद अब जो ये लाइन है हम इसे फ्री हैंडली ले जाएंगे यहाँ की तरफ और ऊपर से भी फ्री हैंड यहाँ तक लेके आएंगे, ठीक है।
जो ये लाइन है इसको यहाँ फ्री हैंडली लेके इस यहाँ तक मिलाएंगे, फिर इसको नीचे लेके आएंगे। ठीक है, मिलाते हैं हम। इसको यहाँ तक लेके आए, अब इसको नीचे लेके आएंगे, इसे नीचे तक लेके आए। अब इस पॉइंट से इसे यहाँ मिला देंगे फ्री हैंड इसे मिला दिया। इसके बाद ऊपर चलते हैं, यहाँ ऊपर वाली प्लेट तो हमने बना दी। अब टॉप व्यू में अब नीचे वाली प्लेट बनाएंगे। ये नीचे वाली प्लेट हमें दिखेगी नहीं, तो ये जो हमारा पॉइंट है इसको यहाँ से हिडनली लेके आते हैं। यहाँ से यहाँ तक तो शो करेगा, इसको डार्क कर देते हैं। ठीक है, और इसके बाद अब हमारा ये नीचे तक हिडन आएगा। ठीक है, लेके आते हैं, ड्रॉ करते हैं डैश लाइन से, हिडन लाइन से इसको नीचे तक हिडन लाए। अब यहाँ से थोड़ा डार्क से बढ़ाते हैं, डार्क लाइन से। इसके इतना करने के बाद हम दोबारा ऊपर चलते हैं। ठीक है, अब जो हमारा ये पॉइंट है इसको इस वाली लाइन से मिलाते हैं फ्री हैंडली। ठीक है, इसको मिलाने के बाद अब इसको नीचे तक फ्री हैंड ड्रॉ करेंगे। ठीक है, इसको फ्री हैंड ड्रॉ कर दिया। अब इस लाइन को इससे फ्री हैंड मिला देते हैं। ठीक है, तो ये ड्राइंग हमारी कंप्लीट हुई। मैंने जो इसमें डी की फॉर्म में डायमेंशनिंग की है, आप इसको नॉर्मल फॉर्म में भी कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन हमारी ये ड्राइंग कंप्लीट हुई। हमें यहाँ पे 2 या 3 रिविट दिखानी थी टॉप व्यू में, तो मैंने 2 दिखाई है ईच रो में। और ये आपका टॉप व्यू है जिसमें एक साइड हमारा एक रिविट हमारा हैज के थ्रू दिखा है, क्योंकि वो पीछे से दिखेगा नहीं टॉप व्यू में कट करने पे, और एक दिखेगा क्योंकि जिगजैग की फॉर्म में है। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक एंड कमेंट कर सकते हैं। आपको कोई सजेशन चाहिए उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आने वाले टाइम्स में आपको ऐसे ही अच्छी वीडियोस मिलती रहेंगी जो आपको आपके वर्क को और आपके टेक्निक को इजी करती रहेंगी। ठीक है, थैंक यू।